रिसेंटली इंस्टाग्राम ने काफ़ी सारे भर भर के बग्स और ग्लिचेस ला दिया है, जिसके कारण इंस्टाग्राम के यूज़र, हम जैसे यूज़र परेशान हो गए। मेरे भी होम पेज पे फीड पोस्ट पे कॉल नॉट रिफ्रेश का प्रॉब्लम आ रहा है। काफ़ी सारे लोग को रील वाले ऑप्शन में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। इन काफ़ी सारे लोग का जितने भी ड्राफ्ट रील था ना, वो लोग का आवाज़ ही गायब हो गया। कुल मिलाकर काफ़ी सारे बग्स और काफ़ी सारे ग्लिचेस अगर आपके भी इंस्टाग्राम ऐप पे देखने के लिए मिल रहा है, चाहे वो कुछ भी हो, आज के इस वाले वीडियो को देखने के बाद आपका वो सारे ग्लिचेस एंड वो सारी बग्स खत्म हो जाएगी 110%। ठीक है, वीडियो को आप लोग पूरा देखो। वीडियो का लेके हम टारगेट रखते हैं 1000 लाइक का। सभी कोई लाइक करो, हो जाएगा कंप्लीट। चैनल पर नहीं आ रहा तो मेक श्योर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर दो। ठीक है, हम लोग सबसे पहले बात करते हैं कि ये ग्लिच और ये बग क्यों आ रहा है, इसका रीजन क्या है, ये डिटेल जानना जरूरी है आपको। कैसे आप लोग ये सारे ग्लिचेस एंड ये सारे बग्स से आप लोग छुटकारा ले सकते हो। ठीक है, तो भाई रिसेंटली ना इंस्टाग्राम काफी सारा अपडेट ला रहा है। मतलब अभी के टाइम पे ना काफी ज्यादा कंपटीशन चल रहा है। इंस्टाग्राम जैसे रील लाया है ना, टिकटॉक बैन होने के बाद कैसे इंस्टाग्राम जल्दी जल्दी अपडेट ला रहा था, उसी तरीके से मार्केट में और भी काफी ज्यादा शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म आ रही है। तो इंस्टाग्राम को भी लग रहा है कि भाई मेरे से कोई आगे ना निकल जाए, तो इंस्टाग्राम कुल मिलाकर काफी ज्यादा अपडेट ला रहा है, काफी ज्यादा सिक्योर कर रहा है, काफी ज्यादा मतलब कि अपने आप को अच्छा कर रहा है। इसका मतलब आप लोग समझ रहे हो, कुल मिलाकर इंस्टाग्राम रील पहले से और बेहतर होने वाला है। मैंने आपको रिसेंटली एक वीडियो पे बताया था कि इंस्टाग्राम रील पे ना एक एडिटिंग ऑप्शन लाने वाला है। आपको कोई भी सेकेंड पार्टी एप्लीकेशन से रील को एडिट नहीं करना होगा। स्लोमो करना है, टेक्स्ट लगाना है, कोई भी वीएफएक्स लगाना है, एनिमेशन लगाना है, सब चीज़ आप लोग इंस्टाग्राम से ही कर सकते हो। तो वही सब चीज़ के कारण इंस्टाग्राम में आपको ग्लिचेस और बग्स देखने के लिए मिल रहा है। एंड ये ज़्यादातर उन लोग के साथ हो रहा है जिनका मतलब लो एंड डिवाइस है, उन लोग के साथ हो रहा है। एंड भाई ऐसा नहीं है कि जिनका हाई एंड डिवाइस नहीं है उनके साथ नहीं हो रहा है। भाई रिसेंटली मैंने आईफोन 14 प्रो मैक्स खरीदा था भाई, पिछले वीडियो में भी बोल दिया हूँ, क्या बढ़िया था गुरु। हाँ जी। तो इस वाले मोबाइल में भी मेरे को एक ग्लिच देखने के लिए मिला। फीड पोस्ट पे मेरे को कॉल नॉट रिफ्रेश का प्रॉब्लम मिला। ठीक है, तो कुल मिलाकर इंस्टाग्राम अभी अपडेट ला रहा है, तगड़ी तगड़ी अपडेट ला रहा है। एक वीडियो आएगा अभी कि इंस्टाग्राम आने वाले टाइम पे कौन कौन से अपडेट के ऊपर काम कर रहा है और कौन कौन सा अपडेट अभी जल्द से जल्द आने वाला है। ठीक है, वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट कर दो। अब भाई इसके कारण हम लोग को ग्लिचेस और काफी सारा बग्स का फेस करना पड़ रहा है, तो चलो यार सॉल्व करते हैं इसे सबसे पहले। ठीक है, अगर आपके इंस्टाग्राम में कुछ छोटा मोटा ग्लिच और बग्स है ना, तो आप लोग क्या करो ना, इंस्टाग्राम को ऐसे क्लिक करो एंड उसको डिलीट कर दो। देन आप लोग रीइंस्टॉल कर लो, प्ले स्टोर से नहीं, गूगल पे जाओ। गूगल पे जाके आपको लिखना है लेटेस्ट इंस्टाग्राम वर्जन डाउनलोड। देन आप लोग इंस्टाग्राम को डाउनलोड कर लो, सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि काफ़ी सारे लोग इंस्टॉल, रीइंस्टॉल, अनइंस्टॉल, इंस्टॉल कर लिए, बहुत देर से कर रहे हैं, बहुत दिन से कर रहे हैं, 100-200 बार फेल दिए भाई इंस्टॉल करके, तो भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। तो क्या करें? तो फिर आपको एक चीज चेक करना होगा। आपका जो आईडी लॉगिन है भाई, सेकंड आईडी में जाओ। सेकंड आईडी में जाने के बाद देखो क्या दूसरी आईडी में भी वही सेम प्रॉब्लम हो रहा है। मेक श्योर वो प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये ग्लिच और ये प्रॉब्लम आपके आईडी में। तो भाई आपका आईडी से छुटकारा इस प्रॉब्लम से कैसे मिलेगा? तो भाई कुछ करने का जरूरत नहीं है। ये डिवाइस से आपको इंस्टाग्राम को लॉग आउट कर देना है। दूसरा डिवाइस उठाओ या फिर कोई भी कंप्यूटर ले लो, आपको उसमें आईडी को लॉग इन करना है। 3 से 6 घंटे तक आईडी को लॉगिन रखो। देन यहाँ पर से फॉरगेट कर दो, यहाँ पर से लॉग आउट कर दो। देन आप लोग कोई सा भी डिवाइस में लॉगिन कर लो, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, एंड इसमें आपको एक चीज का ध्यान रखना है, जिस डिवाइस से आप लोग लॉग आउट करने वाले हो ना, लॉग आउट करके आपको क्लियर कैच कर देना है, यानी कि क्लियर डाटा कर देना। क्लियर डाटा करने से पहले आप लोग एक चीज का ध्यान रखना कि भाई इंस्टाग्राम से सब चीज हट जाएगा आपका। अगर आपका ड्राफ्ट में कुछ रील सेव होगी ना, तो आपको आखिरेगा बहुत अंदर से, तो इसका थोड़ा ध्यान रखना। ठीक है भाई, और पासवर्ड वगैरह पता कर लेना, देन आप लोग क्लियर कैच करना। ठीक है, ऐसे करने के बाद 80 to 90% ग्लिचेस और बग्स सॉल्व हो जाता है। अब बात करते हैं जो जड़ से उखाड़ने वाला बात करते हैं भाई, कि मतलब कुछ भी कर लो वो ग्लिच ठीक ही नहीं हो रहा है, वो प्रॉब्लम ठीक ही नहीं हो रहा है। तो क्या करें भाई 1 मिनट, सबसे पहले आप लोग चेक करो प्ले स्टोर पर जाके कि क्या आपका इंस्टाग्राम लेटेस्ट वर्जन पे है, और अगर अपडेट मांग रहे हैं तो अपडेट कर लो। जितना भी प्रॉब्लम है ना, छुटकारा मिल जाएगा आप लोग को। और अगर अपडेट भी है तो भी प्रॉब्लम हो रहा है, तो देखो वीडियो को। ठीक है भाई,
अभी मैं रिसेंटली इस पे चेक कर रहा था, इसमें भी काफी सारा ग्लिचेस वगैरह है। OnePlus का डिवाइस है, मेरा सारा बिजनेस पर्पस का जितना भी काम होता है ना, स्पॉन्सरशिप एंड लर्न फन जितना भी सारा इसी फोन से होता है। इसमें काफी ज्यादा डाटा है मेरा एंड इसमें इंस्टाग्राम भी है मेरा। तो अभी मैं चेक किया कि भाई इसमें स्टोरेज का इश्यू है। तो इंस्टाग्राम अपडेट लाता है ना, तो काफी सारे लोग के मोबाइल में ऑटोमेटिक अपडेट ले लेता है, ठीक है। तो जब मैं यहाँ पर से चेक कर रहा हूँ, मेरा इसमें स्टोरेज ही नहीं है। तो थोड़ा आप लोग ये भी चेक करो, तो क्या मोबाइल में आपका स्टोरेज है अपडेट के लिए? है? अरे भाई तब ये करो, फिर आप लोग अब कुछ नहीं कर सकते। एंड रामबान तरीका बताओ आपको क्या करना है, कुछ भी कर लो भाई, वो ऑटोमेटिक ही ठीक होगा। लिटरली बता रहा हूँ भाई, लिटरली बता रहा हूँ, एकदम कसम से कह रहा हूँ। ये फोन मेरा छोटा भाई का है, इसमें एक ग्लिच है। मेरा छोटा भाई कहता है कि भैया देखना ये ग्लिच है, इसको ठीक कर दे। मैं भी भाई अरे भाई इन्फ्लुएंसर और इंस्टाग्राम का ही तो वीडियो डालता हूँ यूट्यूब पे, दे भाई ठीक कर देता हूँ। मैं पूरा खट लिया भाई, लिटरली पूरा यूट्यूब पे मैं वीडियो देख रहा हूँ कि कैसे ठीक करना है। भाई ठीक हो गए नाम ही नहीं ले रहा है। तो मैं क्या किया जानते हो, अपने भाई को बोला भाई देख फ्लाइट मोड में डाल दे फ़ोन को, 2-3 घंटा वेट कर, तुम सो जाओ, सुबह ठीक हो जाएगा। तो भाई इसी तरीक़ा से जो जो आपको फॉर्मूला बताया हूँ ना, वो सब कर लो, 110% ठीक हो जाता है। बट कोई प्रॉब्लम ऐसा होता है ना, वो ऑटोमेटिक इंस्टाग्राम ही ठीक करेगा, समझ रहे हो। ऐसा नहीं कि कुछ मेल वेल करना पड़ता है, वैसा कुछ इशू नहीं है। वेट करो, पेशेंस रखो, ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। एंड गाइस डिस्क्रिप्शन पे मैं आपको इंस्टाग्राम का लेटेस्ट वर्जन का डाउनलोड लिंक दे दे रहा हूँ, वहां पर से आप लोग इंस्टाग्राम का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर सकते हो फॉर आईफोन एंड फॉर iOS। एक मिनट, दोनों सेम होता है, फॉर एंड्रॉयड एंड iOS, ठीक है। जाओ एंड डाउनलोड करो। एंड अगर तो भी कुछ इशू आ रहा है ना, नीचे कमेंट करो, मैं कोशिश करूंगा आप लोग की हर कमेंट का रिप्लाई करने का, ठीक है। तो चलो आज के सवाल वीडियो पे इतने रखते हैं। अपडेट के ऊपर वीडियो जल्द से जल्द लाऊंगा, नीचे कमेंट करो, बताओ कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दो, जाते जाते चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर लेना। तो चलो बाय बाय।